नमस्ते प्यारे बच्चों, कहानी शुरू करने से पहले लाइक बटन दबाइए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि नन्हा कृष्ण हर दिन आपके लिए नई जादुई कहानियाँ लेकर आए। अब चलिए इस मजेदार कहानी की शुरुआत करते हैं। वृंदावन में एक सुंदर धूप वाला दिन था। नन्हा कृष्ण अपने दोस्तों के साथ पहाड़ी के पास खेल रहे थे। नदी चमक रही थी और गायें शांति से चर रही थी। अचानक हवा में एक आवाज गूंजी, छींक छींक। कृष्ण चौंक गए। ये आवाज कहाँ से आई? पहाड़ी के पीछे से एक छोटा सा ड्रैगन निकला। उसका रंग लाल था, आंखें बड़ी और मासूम थी। जब भी वह छींकता, उसकी नाक से छोटी छोटी आग की चिंगारियां निकलती। ड्रैगन उदास होकर बोला, मैं आग छींक देता हूँ और सब मुझसे डर जाते हैं। नन्हा कृष्ण बिल्कुल नहीं डरे। उन्होंने ध्यान से देखा और मुस्कुराकर बोले, तुम बुरे नहीं हो, तुम्हें बस अपनी छींक पर काबू पाना सीखना है। ड्रैगन ने उम्मीद भरी नजरों से कृष्ण को देखा। कृष्ण ने अपनी बंसी उठाई और धीमी शांत धुन बजाने लगे। उन्होंने ड्रैगन से कहा, मेरे साथ गहरी सांस लो और धीरे छोड़ो। ड्रैगन ने कोशिश की, छींक आई, लेकिन इस बार आग थोड़ी कम थी। थोड़ी देर बाद ड्रैगन की छींक से आग की जगह रंग बिरंगी चमकदार चिंगारियां निकलने लगी। बच्चे तालियां बजाने लगे, जानवर खुशी से उछलने लगे। ड्रैगन हंस पड़ा, अब मेरी छींक मजेदार हो गई। कृष्ण और ड्रैगन साथ खेलते रहे। वे चमकदार चिंगारियों से हवा में आकृतियां बनाते, तारे, फूल और दिल। वृंदावन खुशी से भर गया। शाम ढलने लगी। ड्रैगन एक मुलायम पहाड़ी पर लेट गया, खुश और शांत। कृष्ण ने हाथ हिलाकर कहा, देखा, धैर्य और दोस्ती से हर समस्या हल हो जाती है। कहानी की सीख, धैर्य, समझदारी और दोस्ती से हर परेशानी को खुशी में बदला जा सकता है।